Dear students, today I would deliver lecture on topic transition element, and this is the second lecture. One thing I want to tell you that is really very very important topic, transition element of inorganic chemistry. The contents of transition elements which we will discuss, they are introduction, electronic configuration, variable oxidation states, use as a catalyst, formation of complexes, and color of transition metal complex. First is introduction about transition elements. Dear students, it can be seen that first of all we discuss the definition, because sometime definition can also be asked. So this transition element can be defined in three ways. Number one, they are partially filled DRF subshell, that is, are those elements which have partially filled DRF subshell in atomic state or in any of their commonly occurring oxidation states. So this is the first definition. The emphasis is on partially filled. This is really very important point, partially filled. So you must know partially filled. Second definition is, are those elements which lie in between S and P block elements. Second definition jo main bata raha tha beta, wo S and P block element ke andar ye in between the element paaye jaate hain, S block. Ye jo D block aur F block element hai, they lie in between S and P. Extreme jo left hai wo S block hai, extreme right pe P block hai, element hai, aur inke between mein D block element, D block, aur niche jo hai wo F block hai. ये दोनों के दरमियान में ये ब्लॉक हैं, इसलिए इनको कहते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट्स. इन दो के दरमियान एक्सट्रीम लेफ्ट पे ये जो हाईली इलेक्ट्रो पॉजिटिव हैं. तो डियर स्टूडेंट, दिस इज द सेकंड डेफिनेशन व्हिच मीन दैट डी और एफ ब्लॉक एलिमेंट दे लाई इन बिटवीन एस एंड पी. ये ट्रांजिशन है, एस और पी के दरमियान ये एलिमेंट पाए जाते हैं, इसलिए इनको कहते हैं आर दोज एलिमेंट व्हिच लाई इन बिटवीन एस एंड पी ब्लॉक एलिमेंट्स. नेक्स्ट, और इसकी तीसरी डेफिनेशन क्या है, may be defined as one which forms at least one ion with partially filled D subshell. ये भी एक condition है. Transition element are those element which have at least one ion partially filled, जो है ना उसमें एक d orbital partially filled होगा. The ion must have at least one unpaired electron. That is the basic condition for the transition metal. Typical transition metal. These are the typical transition metals. What are the main characteristics of these one? They form colored compound. ये colored compound बनाते हैं. They show variable oxidation state. There are two categories of elements. Number one, typical transition element. ये colored compound बनाते हैं, variable oxidation state show करते हैं. और non-typical transition element ये हैं. Third B group के element को non-typical transition element कहा जाता है, और सेकंड बी को नॉन टिपिकल ट्रांजिशन एलिमेंट कहा जाता है. अब इन दोनों में जो दूसरों से जो डिफरेंशिएशन है वो क्या है. थर्ड बी ग्रुप के एलिमेंट हैं, बाय डेफिनेशन देखा जाए तो वो प्रॉपर्टी ट्रांजिशन एलिमेंट के शो करते हैं, क्योंकि उनमें डी में एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है. मगर मोस्ट ऑफ द कंपाउंड में ट्रांजिशन एलिमेंट जो है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं. जब ये प्लस थ्री शो करते हैं तो ऐसी सूरत में इनमें कोई इलेक्ट्रॉन नहीं रहता, लिहाजा ये डी सबशेल जो है वो वेकेंट हो जाता है. जब डी सबशेल वेकेंट होगा तो किसी भी सूरत में इसमें डी डी ट्रांजिशन नहीं होगी, लिहाजा ये कलर्ड कंपाउंड इस कंडीशन में नहीं बनाते. तो लिहाजा डी डी ट्रांजिशन और ये कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाते, इसीलिए क्योंकि अब इनमें कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद ही नहीं. इसी तरह सेकेंड बी ग्रुप के जो एलिमेंट हैं वो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, और इसमें डी सब शेल जो है वो कम्प्लीटली फिल्ड है. जब वो कम्प्लीटली फिल्ड है तो तब भी वो कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाता आयनिक फॉर्म में. तो डियर स्टूडेंट्स, आपको ये बात याद रखनी है, अगर ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में हो और ये सेकंड ग्रुप के जो एलिमेंट हैं ये प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होंगे, ऐसी सूरत में इसमें जो है डी जो है ना वो थ्री डी सब शेल जो है वो वेकेंट है और इसमें थ्री डी सब शेल जो है वो फिल्ड है. लिहाजा इन दोनों ही कंडीशन में ये कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाते. तो लिहाजा इसमें की पॉइंट क्या है कि जो थर्ड बी ग्रुप के एलिमेंट हैं इनको हम कहते हैं नॉन टिपिकल, और इसमें जो एलिमेंट की तादाद है वो तीन है,
इसी तरह दूसरे में भी तीन एलिमेंट की तादाद है। इसमें जो एलिमेंट की तादाद तीन है वो है स्कैंडियम, यट्रियम और लैंथेनम। जबकि सेकंड बी ग्रुप में जो एलिमेंट है, सेकंड बी ग्रुप में, इस केस में सेकंड बी, इसमें है जिंक है, कैडमियम है और मरकरी है। लिहाजा ये जो एलिमेंट है तीन, ये और तीन ये नॉन टिपिकल ट्रांजिशन एलिमेंट कहलाते हैं विद रिगार्ड टू द डिफरेंस। इनके में मेन जो डिफरेंस है कि ये आयनिक फॉर्म में कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाते। अब देखिए जो ट्रांजिशन एलिमेंट है उनको फर्दर हम दो ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं, दो ब्लॉक्स में डिवाइड करते हैं रादर, एक डी ब्लॉक एलिमेंट और एक एफ ब्लॉक एलिमेंट है। ये जो डी ब्लॉक एलिमेंट है और दूसरा एफ ब्लॉक एलिमेंट है, इन दोनों में अगर आप देखें, डिफरेंस देखिए इन दोनों में, तो इनको आउटर ट्रांजिशन कहते हैं, इसको इनर ट्रांजिशन कहते हैं। अब इन दोनों में जो डिफरेंस है वो किस बात का है? इन दोनों में डिफरेंस ये है कि अगर आप N प्लस L रूल के तहत इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो इसमें है 6s2, 4f14 और 5d10। नाउ यू कैन सी दैट इसमें देखिए आउटर का मतलब और इनर का क्या डिफरेंस है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के मुताबिक ये 4s प्रेफरेंशियली पहले फिल हो रहा है, इसीलिए इनर का लफज इसकी वजह से आया, ये इनर का लफज इसकी वजह से है। जो डी है वो बाद में फिल हो रहा है इसलिए आउटर। लिहाजा इन दोनों में जो डिफरेंस है वो इस बात का है कि इसमें आउटर है और इसमें इनर है, इसीलिए इनका नाम आउटर ट्रांजिशन एलिमेंट के एन प्लस एल रूल के तहत विद सब शेल है। उसमें जो डिफरेंस है एनर्जी पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये है कि ये पहले फिल होता है ये बाद में, इसलिए आउटर का लफज आया। ये एन प्लस एल रूल के तहत ऑर्डर ऑफ फिलिंग ऑफ सब शेल विद रिस्पेक्ट टू एनर्जी। इसलिए डी ब्लॉक एलिमेंट को हम चार सीरीज में डिवाइड करते हैं और एफ ब्लॉक एलिमेंट को हमने दो सीरीज में डिवाइड किया, एज यू कैन सी क्लियरली। और इसलिए चूंकि ये बहुत कम पाए जाते हैं इसलिए कहते हैं रेयर अर्थ एलिमेंट्स। अब ये जो फोर सीरीज हैं वो देखिए, एक 3D सीरीज है, एक 4D सीरीज है, एक 5D है और एक 6D सीरीज है। इसी तरह इधर जो ये सीरीज में ये ट्रांजिशन एलिमेंट है, लिहाजा ये थर्ड बी है और ये जो सेकंड बी ग्रुप के एलिमेंट हैं, इनका जिक्र पहले हम कर चुके हैं। ये जो थर्ड बी और सेकंड बी के जो एलिमेंट हैं ये नॉन टिपिकल ट्रांजिशन एलिमेंट हैं और इस सीरीज में ज्यादातर जो आपका सिलेबस है वो 3D सीरीज से रिलेटेड है। लिहाजा आपने ये याद रखना है कि थर्ड बी में ये ग्रुप के एलिमेंट और इसमें ये, यहाँ से एक MCQ क्वेश्चन जो है ये जरूर पूछा जाता है। दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट विद रिस्पेक्ट टू MCQ क्वेश्चन, तो आपने इसको तैयार करना। इसी तरह आप देखिए ये जो दो सीरीज हैं, लैंथेनाइड सीरीज है और एक्टिनाइड सीरीज है। लैंथेनाइड सीरीज सीरियम से ल्यूटेरियम तक है और जबकि ये थोरियम से लरेंसियम तक है। ये इसमें दो सीरीज शामिल हैं जो आपके सामने हैं, तो लिहाजा इट्स रियली वेरी गुड कंपैरिजन इन दोनों के दरमियान। आई वंस अगेन रिपीट, आउटर ट्रांजिशन एलिमेंट विद रिगार्ड टू एन प्लस रूल जो कॉन्फ़िगरेशन है उसके मुताबिक ये बाद में एफ के बाद फिल होता है और ये डी से पहले फिल होता है, इसलिए इनर। इसकी चार सीरीज हैं और इसकी दो सीरीज हैं। लिहाजा इसमें जो एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट जो पूछा जा सकता है वो पीरियड्स के बारे में है। इसमें चार पीरियड इन्वॉल्व हैं थर्ड सीरीज में। चार पीरियड का मतलब यह है कि इसमें चार शेल इन्वॉल्व हैं। 5 पीरियड नंबर इसका है, इसका मतलब इसमें 5 शेल इन्वॉल्व हैं और 6 का मतलब इसमें 6 शेल इन्वॉल्व हैं और 7 जो पीरियड है वो इनकम्प्लीट है। तो इस तरह से यहाँ से आपके आपको ये पूछा जा सकता है इसके बारे में क्वेश्चन, ये पीरियड के बारे में क्वेश्चन, या लेंथेनाइड सीरीज किन एलिमेंट्स तक होती है और इसमें सीरीज में 14 एलिमेंट मौजूद हैं। तो दिस इज वेरी गुड कंपेरिजन फॉर योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू और यहाँ से कोई ना कोई सवाल एंटी टेस्ट में पूछा जा सकता है। नाउ लुक एट दी प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट, और ये कई दफा इसमें से सवाल जो पूछा गया, इसमें जो की पॉइंट हैं वो देखिए, ये सिमिलर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। इसमें मेन जो चीज है, डी ब्लॉक एलिमेंट का जिक्र कर रहे हैं इस वक्त हम, तो इसमें जो सिमिलर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है एक ही पैटर्न पे है, लिहाजा इसकी वजह से इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी में रिजेंबलेंस है और यही वजह है, इस रिजेंबलेंस की वजह से ये सारे ये प्रॉपर्टी शो करते हैं। मसलन ये तमाम मेटल हैं, इन ट्रू सेंस दे मेटल हैं, ये इसकी एग्जांपल्स हैं और ये हार्ड और स्ट्रांग है, ये आपके सामने है। इनमें हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट है, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। जैसे आयरन है, कॉपर है, इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट हाई होते हैं। दूसरा, ये गुड कंडक्टर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी है। ये क्वाइनेज मेटल का जिक्र है जो इस बात की दलील है, और इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में सिल्वर और कॉपर बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं।
ये अलॉय फॉर्मेशन में इन्वॉल्व हैं, जैसे कि ये ब्रास एग्जांपल है इसकी, और ब्रास में ये जिंक और कॉपर की अलॉय है। तो ब्रास जो है ये बजाते खुद दो एलिमेंट इसमें मिले हुए हैं, जिंक और कॉपर। इसी तरह ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, तो ये देखिए वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट है। और दूसरा, इनके जो कंपाउंड और आयन है वो कलर्ड कंपाउंड बनाते हैं, किसमें, सॉलिड स्टेट में और दूसरा सॉल्यूशन फॉर्म में। लिहाजा ये आपके सामने है दो मेन चीजें। लिहाजा इसमें यह भी लाजमी है कि कोई ना कोई आयन जो है किसी ट्रांजिशन मेटल का एक ऑक्सीडेशन स्टेट में जरूर, यानी कलर्ड कंपाउंड बनाते हैं। और लास्ट क्या है, ये कैटलिस्ट के तौर पर भी यूज होते हैं, जिसकी डिटेल हम आगे आपको बताएंगे। तो डियर स्टूडेंट, इसमें क्या चीज है जो पूछी जा सकती है कि इनकी प्रॉपर्टी में रिजेंबलेंस क्या है, उसकी वजह सिमिलर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। इसी एतबार से इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, और इसी एतबार से इनकी प्रॉपर्टी में रिजेंबलेंस है। ये आपने जो प्रॉपर्टीज हैं वो ये सारी आपने याद रखनी है, दे आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट। और इसमें कोई ना कोई सवाल जो है, ये तकरीबन 7 प्रॉपर्टीज हैं जो आपने अपने ज़हन शीन करनी है, और ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन, ये पहला पार्ट, इसमें लुक एट द दिस वन सीरीज। अब आपके जो कोर्स में चूंकि ज्यादा जो बातें हैं सारी वो 3D सीरीज के बारे में, तो डियर स्टूडेंट यू मस्ट नो द नेम ऑफ द एलिमेंट विद रिस्पेक्ट टू एटॉमिक नंबर के साथ उनके नेम याद करना जरूरी है। ये स्कैंडियम है, टाइटेनियम है, वेनेडियम है, क्रोमियम है, मैंगनीज है, आयरन है, कोबाल्ट है, निकल है, और कॉपर है, और जिंक है। लिहाजा इस सीरीज में ये जो पहले एलिमेंट हैं ये ज्यादातर +3 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, और जो लास्ट में है ये +2 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। अब आप गौर करें, इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पहला सवाल ये पूछा जा सकता है कि 3D सीरीज में इनका जो डी ब्लॉक एलिमेंट है उनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये है, पैटर्न फार्मूला इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पैटर्न पे होती है, यानी जो डी सब शेल है वो सेकंड, इसको पेनल्टीमेट शेल भी कहते हैं, सेकंड लास्ट शेल कहते हैं, और इसमें ये पहले इलेक्ट्रॉन इसमें जाते हैं और फिर इसमें। लिहाजा इसमें जो इलेक्ट्रॉन की तरतीब है 3D सीरीज के हवाले से, चूंकि डी जो है वो उसमें N-1 है, तो अगर ये 4 है तो ये S होगा, यानी इसको कहते हैं पेनल्टीमेट सब शेल, यानी सेकंड लास्ट शेल में ये मौजूद है, इसलिए ये 3D है। और ये कॉन्फ़िगरेशन की बेस पे इसके तमाम जो एलिमेंट उनकी हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। फॉर कंपैरिजन आपके सामने नजर आ रहा है कि ये कॉन्फ़िगरेशन है आयरन की, आयरन का एटॉमिक नंबर 26 है और आर्गन में 18 इलेक्ट्रॉन है, आर्गन में इसमें 18 इलेक्ट्रॉन आते हैं। और देखिए अगर 26 एटॉमिक नंबर हो, 18 इलेक्ट्रॉन आर्गन कोर में चले गए और 2 इलेक्ट्रॉन इसमें आ गए और बाकी जो है 20 हो गया, और ये इसमें 6 इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं। लिहाजा Fe जो है उसमें 6 इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं D में, और S4S में 3D में 6 है और 4S में 2 हैं। अगर +2 ऑक्सीडेशन स्टेट में इस आयनिक फेरस फॉर्म में इसको देखा जाए, तो डियर स्टूडेंट इसमें से S इलेक्ट्रॉन जो वो निकल गए, और लिहाजा अब S में कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है और D में अब 6 इलेक्ट्रॉन हैं। फेरिक में जो इलेक्ट्रॉन की तादाद है वो 6 है, जबकि फेरिक में इलेक्ट्रॉन की तादाद जो है वो 5 है। इसमें जो डी सबशेल ये हाफ फील्ड है, और याद रखिए जो डी सबशेल जब हाफ फील्ड होता है तो वो ज्यादा स्टेबल है Fe+2 से। इसीलिए कहा जाता है कि ऑलवेज यूज फ्रेशली प्रिपेयर्ड फेरस सल्फेट, क्योंकि फेरस जो है वो स्टेबल नहीं होता, फेरस में एक इलेक्ट्रॉन जो वो पेड है, लिहाजा फेरिक की फॉर्म में आयरन ज्यादा स्टेबल है और फेरस के मुकाबले में। और ये भी आप याद रखिए, इसमें से सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि FeSO4 जो है ये रिड्यूसिंग एजेंट है, और ये रॉक्स ट्राइटेशन में इसको यूज करते हैं एज ए रिड्यूसिंग एजेंट। तो आपने इस कंपैरिजन में देखा कि आपने इलेक्ट्रॉन की तादाद में आर्गन पहले 18 इलेक्ट्रॉन इसमें चल जाते हैं, 2S में और बाकी 3D में। इसके बाद ये क्वेश्चन है कि विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर ऑफ एलिमेंट शो एबनॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस सीरीज में, और आपको देखना चाहिए कंपैरिजन में कि इसमें जो आंसर है वो ये है, कॉपर एंड क्रोमियम दे शो एबनॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। उसकी वजह क्या है, इसकी डिटेल आप देखिए। कॉपर का एटॉमिक नंबर है 29 और क्रोमियम है 24। अगेन यू कैन सी 18 इलेक्ट्रॉन इसमें चले गए। अगर बेटा 2 इलेक्ट्रॉन इसमें होंगे तो 4 इसमें होंगे,
4 near to half filled है, लिहाजा इसमें एक इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से वो यहाँ आ जाता है, लिहाजा इसीलिए इसमें 5 इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं और यहाँ एक रह जाता है। 5 की वजह से 5 ये अनपेयर्ड है और एक ये हैं, इस तरह से टोटल इसमें 6 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। इसको एबनॉर्मल क्यों कहा गया, क्योंकि इसमें इसमें नॉर्मली 2 इलेक्ट्रॉन ही होते हैं, चूँकि जो डी है वो इसमें 4 इलेक्ट्रॉन है, ये नियर टू हाफ फील्ड है, इसलिए ये एक इलेक्ट्रॉन 4s से स्नैच करता है और 4 की बजाय ये 1 हो जाता है। ऑन द अदर साइड आप देखिए कॉपर में, इसी तरह कॉपर में कंडीशन क्या है कि इसमें 18 इलेक्ट्रॉन है, अगर जनरल देखा जाए तो इसमें 2 इलेक्ट्रॉन और इसमें 9 इलेक्ट्रॉन होंगे, चूँकि 9 नियर टू कम्प्लीट फील्ड है इसलिए यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ आ जाता है, और यही वजह है कि यहाँ भी एबनॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन है। तो डियर स्टूडेंट, दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि ये क्रोमियम जो है मैक्सिमम नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन शो करता है इस 3D सीरीज में, कॉपर में और इसमें क्रोमियम में, इसमें एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, वो भी इसकी इंडिकेशन है कि ये एबनॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन शो करते हैं, क्योंकि दोनों एलिमेंट जो हैं वैसे एक इलेक्ट्रॉन स्नैच करते हैं, इस तरह दोनों केसेस में एक एक इलेक्ट्रॉन वो डी में आ जाता है, ये लिहाजा ये 4 से 5 हो जाता है, क्रोमियम और कॉपर 9 से 10 हो जाता है, इसीलिए ये 6 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसमें एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह जाता है, और ये इसकी मशहूर ऑक्सीडेशन स्टेट 2 हैं, ये देखिए आपके सामने, और इधर जो है वो +1 और +2 है। +1 में डी ज्यादा स्टेबल होगा क्योंकि उसमें डी कम्प्लीटली फिल्ड होगा, तो लिहाजा ये 2 ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, लेकिन कलर्ड कंपाउंड जो है वो इसमें +2 की वजह से बनते हैं, इसीलिए आपके सामने नजर आ रहा है कि पोटाशियम डाइक्रोमेट ऑरेंज रेड क्रिस्टलाइन सॉलिड है और कॉपर सल्फेट 5 वाटर मॉलिक्यूल के साथ ये ब्लू विट्रियोल कहते हैं। ये सवाल भी MCQs में पूछा गया, तो लिहाजा आपने इसको बहुत अच्छी तरह याद रखना है, और ये कॉपर सल्फेट 5 वाटर मॉलिक्यूल का कॉमन नेम क्या है, ब्लू विट्रियोल कहते हैं इसको, और ये पोटाशियम डाइक्रोमेट है। पोटाशियम डाइक्रोमेट के बारे में ये भी याद रखिए कि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। एक और कॉन्फ़िगरेशन देखिए जिंक की, जिंक में एटॉमिक नंबर 30 है, और जिंक जो है ना देखिए इसमें 2 इलेक्ट्रॉन चले गए, नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन है, और फिर जाहिर बात इसमें 18 है, अगर इसमें 18 है तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन की तादाद 10 होगी और 2 ये हो गए, इस तरह से टोटल 30 इलेक्ट्रॉन हो गए। लिहाजा जब जिंक +2 करेगा तो इसमें से एस के 2 इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, 3D कम्प्लीटली फिल्ड है। अब जब ये कम्प्लीटली फिल्ड है तो इसमें कोई ट्रांजिशन नहीं होगी, नो DD ट्रांजिशन, और यही वजह है कि जिंक जो है ये कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाता। इसकी आपको डिस्टिंग्विश प्रॉपर्टी नेक्स्ट टॉपिक में देखिए। अब देखिए जिंक बिलोंग टू सेकेंड ग्रुप, और याद रखिए डियर स्टूडेंट दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट, ट्रांजिशन एलिमेंट, और इसमें कोई ना कोई सवाल ज़रूर पूछा जा सकता है। इसकी इंपॉर्टेंस की वजह से हमने तमाम इसकी प्रॉपर्टी जो हम हाईलाइट कर दी हैं। ये सेकंड बी ग्रुप का एलिमेंट है, दूसरे नंबर पे नॉन टिपिकल ट्रांजिशन एलिमेंट है, और ये नॉन वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है +2। दूसरी बात याकि ये कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाता, और इसके बाद ये बोरेक्स बीड टेस्ट नहीं देता, जो कि बाकी जो 7 ट्रांजिशन एलिमेंट हैं, यानी उसमें वो सारे बोरेक्स बीड टेस्ट देते हैं। फेरस है, फेरिक है, मैंगनीज +2 है, निकल है, कोबाल्ट है, ये सारे आयन की फॉर्म में बोरेक्स बीड टेस्ट देते हैं, मगर ये नहीं देता। क्यों? इसमें DD ट्रांजिशन मुमकिन नहीं, क्योंकि इसका D कम्प्लीटली फिल्ड है, इसमें एक्साइटेशन मुमकिन नहीं। और दूसरी ये इंपॉर्टेंट बात है, ये नोड के तौर पर यूज करते हैं, और ये इसकी वाज एप्लीकेशन है, ड्राई क्लाइन सेल है, फिर इसमें गलवैनिक सेल है, ड्राई एल्क्लाइन सेल है, सिल्वर ऑक्साइड सेल है। ये सेल जो है आम जो ये सेल हम यूज करते हैं, इसलिए इसमें इसका बड़ा इस्तेमाल है। तो ये देखिए ये इसका बड़ा एक इम्पॉर्टेंट कंपाउंड है, इसके नाम के हवाले से आपको दिया गया है, इसको वाइट विट्रियोल कहते हैं। तो जिंक सल्फेट कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाता, और ये इसकी तमाम प्रॉपर्टी आपने जो है ना वो बेटा याद रखनी है, दीज आर रियली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखिए इसके रिलेटेड क्वेश्चन है जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में है। आपसे पूछा गया कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ मैंगनीज इज, आपको ये सवाल दिया गया है कि मैंगनीज की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है। अब आपको मालूम है कि अगर 25 एटॉमिक नंबर है तो आर्गन कोर में 18 इलेक्ट्रॉन चले गए, एस में 2 इलेक्ट्रॉन चले गए 20 हो गए, और डी में 5 हो गए, तो इसका आंसर जो है वो ए है। लिहाजा इसमें जो बाकी पॉसिबिलिटी नहीं शामिल इसमें, लिहाजा ये इसका आंसर है। उसकी डिटेल आगे देखिए, ये आपके सामने है, जो यहाँ से एक्सप्लेनेशन में भी आप देख रहे हैं,
जो इसके साथ ए ऑप्शन के साथ ये टैली कर रहा है, लिहाजा 18 ये, 5 ये और 2 ये। अगर डियर स्टूडेंट आप इनको ऐड करें तो ये 25 बन जाते हैं, लिहाजा मैंगनीज जो है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। और इसकी प्रॉपर्टी आपको बहुत अच्छी तरह याद करनी है कि ये मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी शो करता है। ये मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट देखिए, ये +1, +2, +3, +4, +5, +6 और +7, ये इसकी ज्यादातर ऑक्सीडेशन स्टेट है सारी। लेकिन ये बहुत से कंपाउंड में इसकी आप बता भी सकते हैं कि KMnO4 है, इसमें मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट +7 है। इसी तरह इसकी दूसरे भी कंपाउंड है MnO2 है, ये +4 है। इसी तरह K2MnO4 है, इसमें ये +6 भी है। तो ये आपने देख रहा कि ये ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये पॉसिबल है और ये ज्यादातर कंपाउंड में शो की जाती है और ये आपके सामने है। पैरामैग्नेट बिहेवियर ऑफ एन एटम, आयन और मॉलिक्यूल इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ, ये जो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर जिसमें, व्हाट इज द पैरामैग्नेटिक बिहेवियर, इज द बिहेवियर ड्यू टू द व्हिच द एलिमेंट्स आर अट्रैक्टेड बाय द मैग्नेटिक फील्ड। अट्रैक्शन होती है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से, ये अट्रैक्शन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसमें ये है, लिहाजा ये इसका आंसर है। तो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर का तलक किसी भी एलिमेंट में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एलिमेंट हो या आयन हो ट्रांजिशन मेटल का, इसकी बेसिक कंडीशन है कि अगर उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो वो पैरामैग्नेटिक अट्रैक्टेड बाय द मैग्नेट, अगर उसमें पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है देन इट इज नोन एज डायमैग्नेटिक, वीकली रिपेल्ड बाय द मैग्नेट। तो लिहाजा ये दोनों टर्म जो है ना एक दूसरे के अपोजिट है, ये और ये, लिहाजा इसका तलक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से पैरामैग्नेटिक का तलक, और ये जो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है पेयर्ड इलेक्ट्रॉन में डायमैग्नेटिक होता है, डायमैग्नेटिक, अगर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो डायमैग्नेटिक प्रॉपर्टी होती है। तो इसमें जो पूछा गया सवाल था उसका तलक बी से है, लिहाजा बी इसका आंसर है। और देखिए, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर ऑफ एन एटम, आयन और मॉलिक्यूल इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो इसमें की पॉइंट अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। नेक्स्ट, इलेक्ट्रॉन कॉन्फिगरेशन ऑफ गोल्ड, देखिए ये सवाल 2015 में आया, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका एटॉमिक नंबर है 79। अब देखिए 79 में अगर आप गौर करें इन ऑप्शंस पे सारी पे, तो जिसको ऑप्शन क्वालिफाई करती है द मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन जो है वो इसमें ए है। कैसे, इसमें 54 आते हैं एटॉमिक नंबर, 54 इलेक्ट्रॉन इसमें, लिहाजा अगर आप इन तीनों को ऐड करें तो लिहाजा 54 + 14 + 10 और + 1 दिस इज इक्वल टू 79, ये 79 ये बनते हैं और ये ऑप्शन क्वालिफाई करती है इसको। लिहाजा पूछा गया था 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया गोल्ड की इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन, और आपको मालूम है बेटा कि गोल्ड जो है फर्स्ट बी ग्रुप को बिलोंग करता है, और ये इसका सबूत भी है कि इसमें डी में एस में एक इलेक्ट्रॉन है। और ये देखिए इसके हवाले से कॉन्फ़िगरेशन भी आपके सामने है जो इस बात को क्वालिफाई करती है कि वन बी ग्रुप का एलिमेंट है और दूसरा अदर एलिमेंट इसके ये हैं, और तीसरा ये एलिमेंट को क्वाइनेज मेटल भी कहते हैं। ये सवाल एंटी टेस्ट में यूं भी पूछा जा सकता है कि कौन से ग्रुप के एलिमेंट जो है ना क्वाइनेज मेटल कहलाते हैं, तो लिहाजा इसके हवाले से भी ये MCQ क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपने याद रखना है इसके हवाले से। दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद रिगार्ड टू इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और ये 2015 में आया। अब एक और सवाल है, विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर ऑफ आयन हैज मैक्सिमम नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन, इसमें देखिए अनपेड इलेक्ट्रॉन जो किसमें सबसे ज्यादा है, और ये जो आंसर है इसका वो ये है। कैसे, अगर मैंगनीज +2 होगा, आर्गन कोर है और 3D5 है, इस तरह अभी अपने पीछे कॉन्फ़िगरेशन में भी देखा था, और अगर आयरन है +3 तो उसमें भी आर्गन है, इसमें 18 इलेक्ट्रॉन और इसमें भी 3D5 है, तो दोनों में मैक्सिमम नंबर ऑफ डी में जो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, मैक्सिमम नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डी में अगर आप देखें 3D में 5 एटॉमिक ऑर्बिटल हैं और इसमें हर एक में एक एक इलेक्ट्रॉन आता है, और ये दोनों में यही केस है, दोनों ही केसेस में इसमें एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, लिहाजा ये मैक्सिमम नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन शो करता है। लिहाजा अब आप देखिए इसकी डिटेल भी आगे मौजूद है कंक्लूजन कि अगर आप कॉन्फ़िगरेशन शो करते हैं तो कॉन्फ़िगरेशन के मुताबिक ये कॉन्फ़िगरेशन आपके सामने मौजूद है, और इसमें कॉन्फ़िगरेशन से पता चलता है Mn+2 और जो फेरिक Fe+3 है उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है 3D सबशेल में। अब एक और सवाल इसमें यह है
कि विच एलिमेंट ऑफ 3D सीरीज ऑफ पीरियोडिक टेबल शोज द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ ये। अब ये सवाल ये है कि कौन सा एलिमेंट ये कॉन्फ़िगरेशन शो करता है। अगर डियर स्टूडेंट मैंने आपको बताया था कि आपको सीरीज के नाम एलिमेंट के रखना याद रखना बहुत जरूरी है और एटॉमिक नंबर के साथ। अगर आप गौर करें टोटल ऐड करें तो इसमें 18 इलेक्ट्रॉन इसमें है, 18 इलेक्ट्रॉन इसमें है और 2 इसमें और 8 इसमें, यानी ऐसा एलिमेंट होगा जिसका नंबर 28 होगा। और अगर आप पीछे सीरीज में शुरू में जब हमने सीरीज इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन शुरू की थी तो आपको शुरू में यही कहा था कि आप एलिमेंट के नाम 3D सीरीज के और उनके एटॉमिक नंबर ज़रूर याद करें। अगर आपको याद है तो ये निकल का एटॉमिक नंबर जो है ना वो 28 होता है, लिहाजा उसकी कॉन्फ़िगरेशन को ये क्वालिफाई करते हैं, लिहाजा बाकी कोई इसको क्वालिफाई नहीं करता, सिर्फ एक है जो इसको क्वालिफाई करता है। और ये आपके सामने देखिए, ये अब आपके सामने ये ओपन भी होगी बात कि 28 है तो 28 में आर्गन में 18 इलेक्ट्रॉन आ गए, वो जो ऊपर लिखा हुआ है 2 इसमें और 8 इसमें। इस तरह से निकल जो है ये कॉन्फ़िगरेशन शो करता है। इसके बाद है करेक्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ क्रोमियम प्लस 3। अभी आपने शुरू में पढ़ा था कि क्रोमियम जो है अनपेड इलेक्ट्रॉन उसमें मैक्सिमम 6 हैं। अगर मैक्सिमम 6 हैं और वो क्रोमियम के आपने देखा था क्रोमियम की कॉन्फ़िगरेशन आर्गन कोर 3D5 और 4S1। अब अगर क्रोमियम प्लस 3 होगा फिर क्या होगा, फिर इसमें से 3 इलेक्ट्रॉन वो निकल जाएंगे, 2 इसमें से और 1 इसमें से। इस तरह 3D क्या रह जाएगा, 3 और 4S0 होगा। इसका मतलब यह हुआ कि ऐसा एलिमेंट जो ये कॉन्फ़िगरेशन शो करेगा और जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर इसका वो आपके सामने है कि इसमें से ये कोई टैली नहीं करता सॉय इसके, ये इसको क्वालिफाई करता है। इसकी कन्फर्मेशन डियर स्टूडेंट आपके सामने आंसर में भी मौजूद है और आपके सामने है ये कि ये कॉन्फ़िगरेशन मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है क्रोमियम का। अब आप देखिए ये दूसरा टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत से बच्चे इसमें इसको प्रॉपरली अंडरस्टैंड नहीं करते, लिहाजा हमने उसकी डिटेल इतनी दी है कि आपको अब इंशाल्लाह इसके बाद इसमें कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें देखिए सबसे पहली खूबी है ट्रांजिशन एलिमेंट की कि वो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। दूसरी बात क्या है कि ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब कि एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट, क्रोमियम में भी आपने देखा प्लस 6 भी है और प्लस 3 भी है, ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट है। अब इसकी रीजन क्या है, ऐसा क्यों होता है, आप देखिए ये इसका मेन जो सीक्रेट है वो ये है, कंजेक्टिव शेल्स हैं उनमें एनर्जी डिफरेंस जो वो आगे डिक्रीज होता जाता है, लिहाजा सबसे ज्यादा एनर्जी डिफरेंस जो है पहले 2 शेल के अंदर है और आगे देखिए ये कम होता जाता है। यही कम होने की वजह से आप देखिए 3D में और 4S में एनर्जी डिफरेंस बहुत कम है, ये एनर्जी का सिंबल शो किया गया है। इस एनर्जी डिफरेंस कम होने की वजह से ना सिर्फ S के इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में हिस्सा लेते हैं बल्कि D के इलेक्ट्रॉन भी बॉन्डिंग में हिस्सा लेते हैं। तो रीजन क्या है कि ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट का आंसर क्या है कि क्योंकि दोनों ही सब शेल के इलेक्ट्रॉन हिस्सा लेते हैं इसलिए ये जो है ना ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। और इसमें जो एनर्जी डिफरेंस है चूंकि कम है लिहाजा ये इसकी वजह है कि दोनों ही सब शेल के इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में हिस्सा लेते हैं। अब इसकी एक और बात, N+ रूल के तहत तो 4s पहले फिल होता है और 3d बाद में फिल होता है, मगर जब हम आयोनाइजेशन करते हैं तो इलेक्ट्रॉन हम 4s से पहले निकालते हैं। अब इसकी क्या रीज़न है, इसकी रीज़न आपको आज इंशाल्लाह पता चल जाएगी। देखिए N+ सेल रूल के तहत 4s पहले फिल हुआ और फिर जो है ये बाद में फिल हुआ, मगर जब ये फिल हो जाते हैं तो चूंकि इनमें एनर्जी डिफरेंस बहुत कम है लिहाजा इनमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो रिपल्शन है, इनके इलेक्ट्रॉन में रिपल्शन हो जाती है जिस वजह से 4s सब शेल के इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ जाती है। और यही वजह है कि जब आयोनाइजेशन करते हैं चूंकि इसकी एनर्जी ज्यादा हो जाती है इसी वजह से इलेक्ट्रॉन जब भी निकाले जाते हैं तो पहले 4s से निकाले जाते हैं। और ये आपके सामने है कि ये इसमें आंसर दिया हुआ है, दैट इज वाई ड्यूरिंग आयोनाइजेशन इलेक्ट्रॉन फर्स्ट ऑफ ऑल रिमूव्ड फ्रॉम 4s सबशेल देन दैट ऑफ 3d। ये बड़ा वाजिया इसमें आपको मैसेज दिया गया है। तो डियर स्टूडेंट चूंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पहली बात शो क्यों करते हैं कि दोनों ही इलेक्ट्रॉन दोनों सबशेल के इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में हिस्सा लेते हैं, बेस क्या है, इनके बेस क्या है, पहली बात इनमें एनर्जी डिफरेंस 4s में और 3 में एनर्जी डिफरेंस कम है जो कि एनर्जी डायग्राम से आपके सामने है। फिर क्या होता है, फिलिंग तो N+ सेल रूल के तहत होती है
मगर उसके बाद रिपल्शन की वजह से 4s के इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ जाती है, चूंकि उनका तल्लक 4 शेल से है, लिहाजा वो अपने रिस्पेक्टिव शेल में पुश किया जाता है, और यही वजह है कि उसके इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ जाती है। यही वजह है कि जब आयोनाइजेशन करते हैं तो इलेक्ट्रॉन जो हैं वो हमेशा 4s से पहले निकाले जाते हैं 3d के मुकाबले में। तो डियर स्टूडेंट, इट इज़ रियली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और इसमें से कोई ना कोई सवाल ज़रूर आएगा। यू मस्ट रिमेंबर दीज थिंग्स। अब देखिए इसमें पॉइंट टू भी रिमेंबर क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि जो 3d सीरीज के एलिमेंट हैं वो ज़्यादातर ऑक्सीडेशन स्टेट जो शो करते हैं वो +3 और +2 है। +3 जो एलिमेंट इन द बिगिनिंग ऑफ द सीरीज है वो +3 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, जबकि एट द एंड ऑफ द सीरीज, यानी मैं बात करूँ अगर स्कैंडियम की, तो स्कैंडियम +3 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है इन द बिगिनिंग, जबकि एट द एंड जो है वो आप देखा जिंक है वो +2 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। इस तरह निकल कोबाल्ट भी, कोबाल्ट में ज्यादातर +3 भी स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट है। इन लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट, अब देखिए +2 और +3 में जो एलिमेंट है वो आयनिक बॉन्ड बनाते हैं, वो आपके सामने है कॉपर सल्फेट में और फेरिक क्लोराइड में। कॉपर जो है या सल्फेट आयनिक कंपाउंड है, ये दोनों ही आयनिक कंपाउंड हैं। इस वजह से जितना भी ऑक्सीडेशन नंबर कम होता है उतना वो एलिमेंट जो है आयनिक कंपाउंड बनाते हैं, और जितना ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता जाता है किसी कंपाउंड में वो आयनिक कंपाउंड की बजाय वो कोवेलेंट कंपाउंड बनाते हैं। यही वजह है कि जो सोडियम आयन है, मैग्नीशियम आयन है और एल्यूमिनियम है, अब देखिए इस तरह कोवेलेंट करैक्टर इंक्रीज हो रहा है, कोवेलेंट करैक्टर। बिल्कुल ऐसे ही, चूंकि इन पे इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट्स में मिनिमम है लिहाजा ये आयनिक कंपाउंड बनाते हैं। देखिए इसके बाद क्या इंपॉर्टेंट, तीन बातें इंपॉर्टेंट हैं +3 और +2 के हवाले से। नंबर वन, ये एलिमेंट ये स्टेबल इलेक्ट्रॉन कॉन्फिगरेशन शो करते हैं, और ये सीरीज के शुरू में +3 और एंड पे +2 है, ये आयनिक कंपाउंड बनाते हैं। जितने भी 3d सीरीज के एलिमेंट हैं वो +2 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं अलॉन्ग विद द हायर ऑक्सीडेशन स्टेट। मैंगनीज तक जो है, अप टू मैंगनीज, ट्रांजिशन एलिमेंट जो है वो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, और ये आपको अभी मैंने पहले भी बताया कि ये मैंगनीज जो है वो +7 तक जाता है मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में। ये आपके सामने है स्कैंडियम +3, जो इसमें इलेक्ट्रॉन ही 3 होते हैं, टाइटेनियम इसमें 4 है, मैक्सिमम 4 है, 5 है, 6 है और ये 7 है। इसी तरह क्रोमियम 6b ग्रुप का एलिमेंट है, लिहाजा वो मैक्सिमम +6 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। और ऑक्सीडेशन स्टेट जैसे बढ़ती है क्या चेंज आती है, एक तो ये कोवेलेंट करैक्टर इंक्रीज हो जाता है, लिहाजा कोवेलेंट कंपाउंड है, ये सारे ही कोवेलेंट कंपाउंड है। और दूसरा, कब ये ऐसा करते हैं, कब, यानी ये एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट जो है ये कब मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, तो डियर स्टूडेंट दो एलिमेंट ऐसे हैं मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट नॉन मेटल में, जब वो इनके साथ बॉन्डेड होंगे तो इन दिस कंडीशन दे विल शो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट। इसके हवाले से आपने तीन बातें जो है ना वो पॉइंट्स में लिखी गई हैं। हायर ऑक्सीडेशन स्टेट जब कब होगी, जब फ्लोरीन और ऑक्सीन के साथ वो बॉन्डेड होंगे, और इसमें कोवेलेंट करैक्टर होगा तो आपके सामने है इस तरह से। जब +2 ऑक्सीडेशन स्टेट के बाद, आफ्टर दैट दे शो +2 ऑक्सीडेशन स्टेट, मैंगनीज के बाद ये +2 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं जैसा कि आपके सामने है। और इसकी क्या वजह है, उसके बाद इंक्रीजिंग न्यूक्लियर चार्ज होता है, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है, इलेक्ट्रॉन डी के वो ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं न्यूक्लियस की तरफ, लिहाजा उनका निकालना मुश्किल हो जाता है। इस कंडीशन में सिर्फ 4s सबशेल के जो इलेक्ट्रॉन है वो उनको ईजिली रिमूव किया जाता है ड्यूरिंग आयोनाइजेशन। यही वजह है कि इसके बाद ज़्यादातर जो एलिमेंट हैं वो ईजिली जो हैं वो +2 ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। तो इसमें की पॉइंट क्या, एक न्यूक्लियर चार्ज, दूसरा इनके दरमियान जो अट्रैक्शन हो जाती है, और तीसरा सिर्फ 4s के इलेक्ट्रॉन जो हैं इस कंडीशन में आयोनाइज होते हैं, लिहाजा यही वजह है कि +2 ऑक्सीडेशन स्टेट शो की जाती है। कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ टाइटेनियम, अब देखिए टाइटेनियम जो है आपने देखा ये 4th b ग्रुप का एलिमेंट है। एक तो बात याद रखिए, जितना किसी का ग्रुप होता है उतना वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, लिहाजा इसका आंसर डी है। और अब आप देखिए ये कैसे, इसकी डिटेल आपके सामने हम बड़ी तफसील से बयान की हुई है। टाइटेनियम है, देखिए इसका 22 एटॉमिक नंबर है, अब 22 में 18 इलेक्ट्रॉन इसमें चले गए और दो इसमें, और ये 22 पूरे हो गए, ये 18 इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए ये सूरत में इसने कोई इलेक्ट्रॉन अभी लूज नहीं किया, लेकिन जब एस के दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा
तो प्लस टू शो करेगा, जब ये एक इलेक्ट्रॉन और डी से निकाल देगा तो प्लस थ्री शो करेगा, जब ये डी में से एक और इलेक्ट्रॉन निकाल दे तो प्लस फोर शो करेगा। लिहाजा सवाल ये था द कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ टाइटेनियम आर प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर, लिहाजा ये इसका आंसर जो है वो इसमें डी है। अब देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है और आपको इसमें याद रखना चाहिए। इसमें पूछा गया कि विच ऑफ द कंपाउंड हैज सेम ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ आयरन, तो देखिए इसमें सेम ऑक्सीडेशन स्टेट इसमें है, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू जो है आपके सामने है, क्योंकि इसमें प्लस टू इसमें भी है और प्लस टू इसमें भी है, लिहाजा इसका आंसर बी है। और डियर स्टूडेंट आपके सामने ये डिटेल में भी ये बात मेंशन की गई है, तो ये आंसर आपने ये याद रखना है, लिहाजा बी इसका आंसर है कि इसमें दोनों कंपाउंड में ऑक्सीडेशन स्टेट जो वो प्लस टू, बाकी किसी में ऐसा नहीं है, सेम ऑक्सीडेशन स्टेट शो नहीं करते। ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ कोबाल्ट इन, अब देखिए कोबाल्ट अगर देखा जाए तो ये आपने देखा कि इसके साथ जो लिगंड अटैच है वो जो है वो चार्ज लिगंड है। अगर बेटा किसी में भी चार्ज लिगंड हो तो उस कॉम्प्लेक्स साइन पे जो चार्ज आता है वो नेट चार्ज आता है। इसमें एक पर माइनस वन और ये माइनस सिक्स, इस पे प्लस थ्री, लिहाजा रिजल्टिंग चार्ज जो होगा तो डियर स्टूडेंट वो माइनस थ्री है। अब आपके सामने बेटा जो लिखा गया वो गौर करें, ये प्लस थ्री है। पूछा गया था ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ कोबाल्ट, ओवरऑल कॉम्प्लेक्स आयन पे ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस थ्री है, लेकिन कोबाल्ट में ये प्लस थ्री चार्ज है, लिहाजा कोबाल्ट जो है इसका आंसर जो वो बी है, लिहाजा ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ कोबाल्ट इन दिस कंपाउंड इज प्लस थ्री। तो ये प्लस थ्री आपके सामने है और मैंने इनको अलग से भी सेपरेटली एक्सप्लेन भी कर दिया। अब आप देखिए ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ मैंगनीज, इन कंपाउंड में मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट आप देखिए ये प्लस सेवन है, इसमें प्लस सिक्स है, इसमें प्लस फोर है, इसमें प्लस टू है। तो आपसे पूछा गया था कि इन कंपाउंड में जो तरतीब से ऑक्सीडेशन नंबर वो क्या होगा जो सूटेबल होगा, आप गौर करें तो प्लस सेवन प्लस सिक्स प्लस फोर और प्लस टू, लिहाजा आपकी ये जो ऑप्शन है वो सही है और वो ये मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है और ये आपके सामने है जो इन तमाम कंपाउंड के ऑक्सीडेशन नंबर में मैंगनीज को क्वालीफाई करती है। ये आपके सामने भी इसका आंसर तफसील से डिस्कस भी किया गया है और आपके सामने है कि इनके ऑक्सीडेशन स्टेट नीचे मेंशन है। स्टडी द फॉलोइंग रिडॉक्स रिएक्शन, इसमें क्वेश्चन देखिए क्या है, वो पूछा जाएगा कि इसमें कौन सी स्टेटमेंट सूटेबल है इस रिएक्शन के लिए। ये आयनिक इक्वेशन है आयन इलेक्ट्रॉन मेथड के मुताबिक। इसमें आप देखिए कि ये जो है ना ये रिड्यूसिंग एजेंट है, दिस इज ए रिड्यूसिंग एजेंट, और ये इसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब ये इसका काम इलेक्ट्रॉन लूज करना और इसका काम इलेक्ट्रॉन गेन करना है, लिहाजा इसमें जो सूटेबल स्टेटमेंट बनती है वो ये है मैगनीज इज रिड्यूस्ड फ्रॉम, इसमें इसका ऑक्सीडेशन नंबर जो है वो कम हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, लिहाजा जो ऑक्सीडाइजिंग होते हैं आर दो सब्सटेंस विच ऑक्सीडाइज द अदर बट इटसेल्फ दे आर रिड्यूस्ड। तो बेटा इसमें जो की पॉइंट है वो रिड्यूस्ड है और ये 10 का मतलब क्या है कि मैंगनीज जो है वो प्लस 7 है ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी। अब प्लस 7 एक पर है और एक अगर प्लस 7 से प्लस 2 में जाएगा तो 5 इलेक्ट्रॉन, अगर 2 मैंगनीज होंगे तो 10 इलेक्ट्रॉन। तो याद रखिए एसिडिक मीडियम में हमेशा जो मैंगनीज है वो 2KMn4 होता है और वो 10 इलेक्ट्रॉन गेन करता है और इस तरह से इसकी जो रिडक्शन है पर, क्योंकि ऑक्सीडेशन नंबर पर एटम होता है, वो प्लस 7 से प्लस 2 में गया, तो इसका आंसर जो है वो डी है। ये आपके सामने है नजर आ रही है बात कि भाई वो मैंने अभी आपसे बात की कि ये प्लस 7 से प्लस 2 में चेंज हुआ, लिहाजा इस इक्वेशन में वाजह तौर पर नजर आ रहा है कि ये रिडॉक्स रिएक्शन है, एक ऑक्सीडाइजिंग जो होता है और दूसरा रिड्यूसिंग जो होता है। ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन साइमल्टेनियसली होती है, ना दोनों रिड्यूसिंग एजेंट हो सकते हैं ना दोनों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो सकते हैं। आगे कैटालिस्ट के तौर पर, अब देखिए कैटालिस्ट के तौर पर क्यों ये यूज होते हैं, एक तो ये रीजन है इनमें डी ऑर्बिटल वेकेंट है, दूसरा ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, और तीसरा ये सर्टन इंटरमीडिएट बनाते हैं रिएक्टेंट के साथ। अब किस तरह से ये बिहेव होगा, यानी किस तरह ये एक्टिविटी शो करते हैं, रिएक्शन को तेज करते हैं, सबसे पहले ये साइड प्रोवाइड करते हैं, साइड प्रोवाइड करते हैं एड्सॉर्प्शन। डियर स्टूडेंट यू मस्ट नो द डिफरेंस बिटवीन एड्सॉर्प्शन एंड अब्सॉर्प्शन, जो सरफेस रिटेनिंग फिनोमेना दैट इज कॉल्ड एड्सॉर्प्शन और जो सरफेस पेनिट्रेटिंग फिनोमेना दैट इज कॉल्ड एब्सॉर्प्शन। ये सरफेस की मेटल के ऊपर ये जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एड्सॉर्ब होते हैं, यानी उनको वहां पे रोक लिया जाता है। फिर क्या होता है,
रोकने के बाद उनके जो सर्टन बांड है वो वीक हो जाते हैं और फिर इसी वजह से उनके दरमियान दो सबस्ट्रेट के दरमियान जो रिएक्शन है उसको ये फैसिलिटेट करते हैं। लिहाजा इनका काम जगह सप्लाई करना है जहाँ पर एडजॉर्प्शन होती है, बांड को वीक करना है और इस तरह से रिएक्शन को फैसिलिटेट करते हैं। तो लिहाजा ये कैटालिटिक एक्टिविटी ट्रांजिशन एलिमेंट में मौजूद है। इसके आगे आपको लिस्ट नजर आएगी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपैरिजन है कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट है वो एज ए इंडिविजुअली तौर पर या कंपाउंड की शक्ल में ये मुख्तलिफ रिएक्शन में यूज हो रहे हैं। मसलन टाइटेनियम, अभी आपने पढ़ा था ये 3D3 का एलिमेंट है, टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड और एल्यूमिनियम ट्राइएथाइल की शक्ल में, ये कैटलिस्ट बुनियादी तौर पर यही है, ये इसमें को कैटलिस्ट है यानी वो इसमें प्रमोटर के तौर पर यूज होता है, लिहाजा इसका नाम है जीगलर नेटा कैटलिस्ट और ये पॉलीमराइजेशन ऑफ एथिलीन में यूज होता है इन कंडीशन के दरमियान और ये कंडीशन 0.1% है, लिहाजा ये पॉलीइथिलीन बनता है इसमें, लिहाजा ये पॉलीमर है और ये प्लास्टिक मटीरियल बनाने में काम आता है। इस तरह वनेडियम है, ये भी कैटलिस्ट है और ये वनेडियम पेंटाक्साइड की सूरत में ये जो कंटैक्ट प्रोसेस सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेपरेशन में और जो कंटैक्ट टावर है जो उसी के नाम से है, यहाँ ये SO2O2 से रिएक्ट करके SO3 बनाता है। आपके सामने है इसमें जो कैटलिस्ट है उनकी बड़ी इंपॉर्टेंस है, लिहाजा ये रिएक्शन को स्पीड अप करते हैं। और इसी तरह निकल कैटलिस्ट यूज होता है कैटलिटिक हाइड्रोजिनेशन और वेजिटेबल ऑयल, वेजिटेबल ऑयल जो है इसमें अनसेचुरेशन होती है, डबल बॉन्ड होता है, लिहाजा इसमें हाइड्रोजन जो है उसमें ऐड होती है और इस तरह से ये अनसेचुरेटेड से सेचुरेटेड घी बन जाता है। पहले ज्यादातर इंडस्ट्री में वेजिटेबल घी बनाने में हम इस्तेमाल करते थे, लोग ज्यादातर वेजिटेबल घी यूज करते थे, लेकिन चूंकि इसमें निकल यूज होता था तो ये पॉइजनिंग इफेक्ट शो करता है, लिहाजा अब इसको लोगों ने ज्यादातर इसको डिस्करेज करते हैं इसके यूज को और वो प्रेफरेबली जो वेजिटेबल ऑयल है प्यूरिफाइड फॉर्म में वही यूज करते हैं। इस तरह कॉपर जो है उसको देखें कैटालिटिक ऑक्सीडेशन ऑफ मीथेन में यूज किया गया और इसके आगे भी स्टेप हैं, पहले मीथानॉल बनता है, फिर इसमें मीथेनॉल बनता है, फिर मीथेनोइक एसिड बनता है और डिस्टिलेशन आखिर में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है। ये रिएक्शन ऑटोमेटिकली ऑक्सीडेशन होती रहती है। तो इस तरह से आपने देखा कि इसमें चार स्टेप में रिएक्शन होता है, पहले में मिथेनॉल बना, फिर मिथेनॉल बनेगा जो एल्डिहाइड की पहली एग्जांपल है, फिर इसमें मिथेनोइक एसिड बनेगा और फिर इसमें CO2 और वाटर बनेगा। आपने नोट किया कि इन रिएक्शन का बताने का मकसद क्या है कि जब हम कहते हैं कि ये कैटलिस्ट के तौर पर एक्ट करते हैं तो हमारे पास एक सबूत भी होना चाहिए और ये सवाल MCQs के हवाले से भी पूछा जा सकता है और ये सवाल पूछा भी गया कि कौन सा एलिमेंट मेटल जो है वो किस रिएक्शन में एज ए कैटलिस्ट यूज होता है। आपके सामने आगे MCQ क्वेश्चन भी आएगा जिसमें आप तफसील से इस बात को देखेंगे। ये जो जीगलर नेटा कैटलिस्ट है ये उसके बारे में मजीद डिटेल भी दी कि इसको दो तरह से जाहिर किया जाता है। अब देखिए अभी मैं बात कर रहा था का सवाल की, ये क्वेश्चन आपके सामने है कि ये जो पूछा गया ट्रांजिशन मेटल एंड देयर कंपाउंड्स आर यूज एज कैटलिस्ट विच रो इज करेक्ट, इसमें कौन सी रो करेक्ट है। तो अभी आपने पीछे जो कंपैरिजन देखा कि प्लैटिनम कैटलिस्ट जो है ये कंटैक्ट प्रोसेस में यूज करते हैं, तो याद रखिए जिस तरह वनेडियम पेंटाक्साइड यूज किया जाता है तो वनेडियम पेंटाक्साइड के साथ साथ इसे भी यूज किया जाता है इस प्रोसेस में और इसके मुताबिक इसके साथ जो आयरन है ये कैटलिस्ट यूज करते हैं हैबर प्रोसेस में, लिहाजा इसका जो आंसर होगा वो सी है, यानी कंटैक्ट प्रोसेस में वनेडियम पेंटाक्साइड भी यूज होता है और प्लैटिनम भी यूज होता है जबकि हैबर प्रोसेस में आयरन यूज होता है। लिहाजा भी आपने देखा कि एंटीटस्ट के हवाले से ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह टेबुलर फॉर्म में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपने इसको बहुत अच्छी तरह याद रखना है और आपके सामने डिटेल में भी ये बात वाजह तौर पर शो की गई है कि इसका करेक्ट आंसर जो वो सी है। अब इसके बाद है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, इसमें डी जो है ना ये सब हेडिंग है। देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कोऑर्डिनेशन कंपाउंड क्या है। अगर मैं सिंपल बात करूं तो इनमें कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बांड बनता है और इसके कोऑर्डिनेशन का लफ्ज ही कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बांड से है। कौन से कंपाउंड कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स हैं, सच कंपाउंड्स, इसमें क्या चीज है, कंटेनिंग कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल आर कॉम्प्लेक्स आयंस, एक तो ये मौजूद हो और दूसरी क्या बात है वो कैपेबल हो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस के, लिहाजा यानी ये वो कंपाउंड है जो तो जिसमें कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल होंगे या कॉम्प्लेक्स आयन होंगे
और ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करते हैं, इनके लिए शर्त है कि ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड या कॉम्प्लेक्सेस हैं। इनकी टाइप्स जो वो तीन है, ये आपके सामने है, ये देखिए, इसमें ये जो आयन है वो कैटायन है और ये जो कॉम्प्लेक्स एनायन है वो ये है। आपने देखा कि ये पहली कैटेगरी है कि इसमें कॉम्प्लेक्स एनायन है, यानी इस पे नेगेटिव चार्ज है। और देखिए, ये कैटायन हो गया पोटाशियम और एनायन इसमें हो गया हेक्सासियानोफिरेट, लिहाजा ये पोटाशियम इसमें कैटायन है और ये जो है ये कॉम्प्लेक्स एनायन है। और ये भी याद रखिए कि जो सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल आयन होता है या एटम होता है, ये आयन है, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट आखिर में रोमन में मेंशन करते हैं। तो लिहाजा इस कंपाउंड का नाम भी आपके सामने है, इसका नाम पहले आएगा पोटाशियम, फिर लिगंड का नाम आया हेक्सा, क्योंकि जो चार्ज लिगंड होते हैं उनके नाम में ओ आता है और जो ट्रांजिशन मेटल आयन होता है उसके साथ ATE आता है, लिहाजा ये इसका नाम है। आगे कॉम्प्लेक्स कैटायन एंड सिंपल एनायन। अब ये आपके सामने है, ये देखिए इतना हिस्सा, ये कॉम्प्लेक्स कैटायन है और ये जो हिस्सा है ये कॉम्प्लेक्स सिंपल एनायन है। लिहाजा अगर नाम देखा जाए तो इसका नाम है टेट्रामाइन कॉपर सल्फेट। अब टेट्रामाइन जो है ये इसमें क्या है, ये कॉम्प्लेक्स कैटायन है और जबकि सल्फेट क्या है, ये इसमें एनायन है। लिहाजा इनको मिला के देखा जाए तो टेट्रामाइन कॉपर सल्फेट किसकी एग्जाम्पल है, कॉम्प्लेक्स कैटायन और सिंपल एनायन की। इसी तरह न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स, अब इसमें जो ट्रांजिशन मेटल है वो भी एटम की शक्ल में और लिगंड पर भी कोई, लिहाजा ओवरऑल कोई भी कॉम्प्लेक्स, और ये इसकी मिसाल है टेट्रा कार्बोनाइल निकल, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है। इसमें एक चीज बताने वाली बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्या है कि आप देखिए निकल के साथ एटॉमिक नंबर इसका 28 है और ये चार लिगंड अपने साथ मिला रहा है। असल में हर एलिमेंट की जो खास है वो ये है कि वो नेक्स्ट नट गैस कॉन्फ़िगरेशन हासिल करता है। अब अगर 28 है तो इसमें 8 इलेक्ट्रॉन की इसको जरूरत है। अब 8 इलेक्ट्रॉन के लिए एक कार्बोनाइल जो है ये दो इलेक्ट्रॉन जो है वो देता है, एक कार्बोनाइल कार्बन मोनोक्साइड की सूरत में ये लिगेंड है। अब आपको चाहिए 8 इलेक्ट्रॉन, इसीलिए आपको चार कार्बोनाइल चाहिए, इसलिए ये 8 इलेक्ट्रॉन आपको प्रोवाइड करेंगे। जो रूल जिसको ये फॉलो किया जाता है वो है इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। ये बात यहाँ भी नहीं बल्कि हर जगह आगे आप अप्लाई कर सकते हैं विद एक्सेप्शन इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। अब इसी तरह अगर ये बात यहाँ हो आयरन पेंटाकार्बोनाइल हो तो आपको बेटा बात बहुत आसान होगी। अब इसमें आयरन जो है वो 26 है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है और 26 इलेक्ट्रॉन है इसमें, और जो कॉन्फ़िगरेशन है जो इसने हासिल करनी है वो 36 इलेक्ट्रॉन वाली है, तो लिहाजा इसको 10 इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। एक कार्बोनाइल आयन जो है, एक कार्बोनाइल जो लिगंड है नट आयन, वो दो इलेक्ट्रॉन देता है, इसलिए पांच कार्बोनाइल होंगे तो वो आपको देंगे 10 इलेक्ट्रॉन। बताने का मकसद था कि ये आप देख रहे हैं कि किसी जगह ये सारी चीज़ें वेरी कर रही हैं, यहाँ 6 है, यहाँ 4 है। अब ये साइनाइड के 6 के साथ क्यों, कि इसमें Fe+2 की शक्ल में है जिसको कि 12 इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है और एक साइनाइड दो इलेक्ट्रॉन देता है और वो इस तरह से 12 इलेक्ट्रॉन इसको रिक्वायर्ड है। लिहाजा आपने एक चीज नोट की कि अगर किसी के साथ चार्ज लिगेंड अटैच होगा तो बेटा उसमें जो कॉम्प्लेक्स साइन पर जो रिजल्टिंग चार्ज आएगा, यानी ये +2 है -6 है इसलिए -4, लेकिन अगर किसी के साथ न्यूट्रल लिगेंड है जिस पे कोई चार्ज नहीं तो जो चार्ज किसी कैटायन पे होगा ट्रांजिशन मेटल आयन पे वही उसके कॉम्प्लेक्स साइन पे चार्ज होगा। लिहाजा अगर न्यूट्रल लिगेंड है तो चार्ज वही होगा जो ट्रांजिशन मेटल आयन पे है, लेकिन अगर उसके साथ चार्ज लिगेंड अटैच हैं तो फिर रिजल्टेंट चार्ज जो है ना वो आता है, और अगर ये दोनों न्यूट्रल हैं तो फिर इसमें दोनों में कोई चार्ज नहीं होता, लिहाजा कॉम्प्लेक्स साइन पे कोई चार्ज शो नहीं होता। अब आपके सामने कंपैरिजन दिया गया है कि ये जो कॉम्प्लेक्स साइन है ये कौन कौन सी ज्योमेट्री शो करते हैं, और ज्योमेट्री का तलक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन के साथ है। लीनियर sp ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन सिल्वर आयन शो करते हैं और ये जो इसकी एग्जांपल है ये लीनियर ज्योमेट्री शो करते हैं, और चंद इंच की आप ज्योमेट्री आगे शो भी करेंगे। इसी तरह से sp3 वही जो भी मैंने आपको पाया इफेक्टिव एटॉमिक नंबर के अतबार से ये इसके साथ लिगेंड अटैच है। इसी तरह sp3 टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है, और ये आपने देखा ये सारे जो लीनियर है, टेट्राहेड्रल है, स्क्वायर प्लेनर है, ये ट्राइगोनल बाई पिरामिड है, यानी इस केस में ये डी, एक डी सबशेल शामिल होगा उसमें लोन पेयर जाएगा, दो एस में और ये 6 जो है इसमें जाएंगे, और ये इसकी एग्जांपल है आयरन पेंटाकार्बोनाइल जिसकी मैंने अभी एक्सप्लेन भी किया। ट्रांजिशन एलिमेंट में जो ज्यादातर एलिमेंट है वो आयनिक और न्यूट्रल फॉर्म में, वो ज्यादातर ऑक्टाहीड्रल ज्योमेट्री शो करते हैं। तो ये आपके सामने है कि ये ऑक्टाहीड्रल ज्योमेट्री आयनिक फॉर्म में आयन मौजूद हैं
और ये कम्प्लेक्स शक्ल दी गई है और इस सूरत में ये सारे जो है वो यानी ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री शो करते हैं। तो लीनियर एसपी टेट्राहेड्रल एसपी थ्री ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपने इसको बहुत अच्छी तरह टेबल को याद रखना है। और इसके नेक्स्ट ये ज्योमेट्री इसमें शो की गई है और ये टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है, टेट्राहेड्रल एसपी थ्री ट्राइगोनल बाईपिरामिडल ऑक्टाहेड्रल और ये जो है ये स्केयर प्लेनर है। अब नोट करें कि मैगनीज जो है वो इसमें ओवरऑल देखें -2 चार्जेस पे। अब मैगनीज की कॉन्फ़िगरेशन जो है वो ये है, इसमें 3d5 है और 4s0 है और इसी तरह इसमें 4p भी शामिल है। अब ये दोनों में ये दो इलेक्ट्रॉन इसमें जाते हैं और इसी तरह 6 इलेक्ट्रॉन इसमें आते हैं पेयरिंग की शक्ल में। इस तरह से ये sp3 ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन शो करती हैं और इसकी रीअरेंजमेंट नहीं होती और ये sp3 ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन शो होती है sp3। ये अभी जिसकी मैंने पहले मिसाल दी थी कार्बोनाइल के साथ इसकी एग्जांपल भी डिफाइन कर दी और ये ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री शो करता है कोबाल्ट अमोनिया के साथ मिलके, ये ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री है। कि कार्बोनेट कौन सा लिगंड है तो ये बाइडेंटेड लिगंड है, ये आपके सामने है CO3-2 जो है बाइडेंटेड लिगंड है और ये दो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर शो करता है, टू लोन पेयर। ट्रांजिशन मेटल कॉमनली शो विच टाइप ऑफ ज्योमेट्री, ट्रांजिशन जो मेटल हैं ये कौन सी ज्योमेट्री शो करते हैं, ये ज्यादातर ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री शो करते हैं, ऑक्टाहेड्रल ये आपके सामने है, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री शो करते हैं और ये इसका आंसर है। कोऑर्डिनेशन नंबर एंड ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ, यानी दो चीजें पूछी गई, एक इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर और दूसरा इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट। आपको मालूम है कि इसका कोऑर्डिनेशन नंबर लिगंड के अतबार से डिवाइन होता है कि एक ऑक्सालेट आयन जो है ये दो लोन पेयर यानी शो करता है, दो लोन पेयर। अब आपको चाहिए इसमें 6 लोन पेयर कोऑर्डिनेशन के लिए, तो ये 3 ऑक्सालेट होगा, इसमें 6 लोन पेयर चाहिए, लिहाजा इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर तो इसमें लोन पेयर के अतबार से क्या हो गया 6। और इसमें जो चार्ज है, चूंकि ये क्रोमियम पे जो चार्ज है वो +3 है, इसकी वजह क्या है कि ये -6 है और ये +3 है, इस तरह नेट चार्ज -3 आ गया। इस तरह से अगर इसका आंसर देखा जाए तो इसका सूटेबल आंसर जो है वो सी है। ज्योमेट्री ऑफ द कॉम्प्लेक्स डिपेंड अपॉन द टाइप ऑफ डैश टेकिंग प्लेस इन द वैलेंस शेल ऑफ द सेंट्रल मेटल एटम, तो ये इसमें आंसर इसका है ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन, लिहाजा इसमें ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन इन्वॉल्व है और यही ज्योमेट्री को डिफाइन करते हैं, इसका जिक्र पहले भी हो चुका है। ज्योमेट्री ऑफ द कॉम्प्लेक्स डिपेंड अपॉन द टाइप ऑफ ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन टेकिंग प्लेस इन द वैलेंस शेल ऑफ द सेंट्रल मेटल एटम आर आयन। अब देखिए इसमें क्या सवाल है कि इन द कॉम्प्लेक्स ऑफ टेट्रासियानो क्यूपरेट है, इसमें जो ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन है उसमें तीन चीजें पूछी गई हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन क्या है और इसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यानी सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल में क्या है। यानी इसमें सबसे पहले जो सीक्वेंस है उसी एतबार से आंसर है, ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट और तीसरे नंबर पे डी में इलेक्ट्रॉन की तादाद। अगर आप गौर करें तो ये इसका आंसर बनता है कॉपर आयन में, इसमें sp3 आपके सामने इस डिटेल मौजूद है और स्ट्रक्चर भी दिया गया है, आप नोट करें। अब देखिए sp3 है जो कि इसमें 1s और 3p ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन में हिस्सा ले रहे हैं sp3 और ये इलेक्ट्रॉन के रिप्रेजेंट से डिफरेंस नजर आ रहा है +1 चार्ज क्यों है कि s में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया गया तो +1 चार्ज आ गया इस पे कॉपर आयन पे। और ये देखिए कॉपर आयन पे +1 चार्ज है और साइनाइड -4 है, तभी -3 कॉम्प्लेक्स आयन पे चार्ज हो गया और ये आपके सामने है, ये कॉम्प्लेक्स एनायन है। और दूसरी बात क्या है, इसमें पूछा क्या गया है कि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, आप देख रहे हैं किसी में भी 3d में कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो लिहाजा इसका जो सूटेबल आंसर है कि इसमें एक तो आपने बताना है ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन तो वो sp3, ऑक्सीडेशन स्टेट वो +1 और ये 0। फार्मूला करेक्ट फार्मूला टेट्रामाइन एक्वा ब्रोमो कोबाल्ट नाइट्रेट इज, तो ये इसका सही फार्मूला है, उसकी वजह क्या है कि पहले चार्ज लिगंड है और उसके बाद दोनों न्यूट्रल लिगंड है और न्यूट्रल लिगंड जो भी हो लिगंड जो है उनको अल्फाबेटिकली शो किया जाता है, तो लिहाजा ये दोनों जो है ये बाद में अमाइन चूंकि नाम में पहले आता है इसलिए टेट्रा अमाइन है और फिर एक्वा आता है, एक्वा में क्यू है और इसमें एम है, लिहाजा अल्फाबेटिकली इसको पहले आना चाहिए और बाद में वाटर आना चाहिए और यही वजह है कि इसका इस नाम के मुताबिक ये इसका आंसर है टेट्रामाइन एक्वा ब्रोमो कोबाल्ट नाइट्रेट। और ये जो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट मेंशन किया रोमन में। कंपोनेंट ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स, इसमें कंपोनेंट का मतलब टर्मिनोलॉजी है,
सबसे पहले है सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल एटम और आयन। तो इसमें जो सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल और आयन है वो कैसे डिफाइन करते हैं, यानी जो सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल एटम और आयन है एक्चुअली वो आयन है या वो एटम है विच इज सराउंडेड बाई ए नंबर ऑफ लिगंड्स। इसमें वो लिगंड से सराउंड होता है। तो इसमें की पॉइंट है कि जो सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल आयन है या एटम है उसके गिर्द लिगंड है। ये आपके सामने स्टार से नजर आ रहा है कि ये जो आयरन है सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल कैटाइन है और ये जो उसको लिगंड उसको सराउंड कर रहे हैं। इस तरह से इसमें जो सेंट्रल ट्रांजिशन मेटल आयन है वो ये है जो स्टार से जाहिर किया गया है। इस तरह इसके बाद लिगंड की डेफिनेशन है, एटम और आयन और न्यूट्रल मॉलिक्यूल। अब वो जो सराउंड करते हैं किसको, ट्रांजिशन मेटल एटम और आयन को। तो अभी आप देखिए इसमें दोबारा आ जाते हैं। तो लिहाजा ये तो ट्रांजिशन मेटल कैटायन है मगर जो इसको सराउंड कर रहे हैं वो क्या है, वो इसमें लिगंड है। इसके बाद कोऑर्डिनेशन नंबर, यानी कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, नंबर ऑफ लोन पेयर जो डोनेट करते हैं किसको, ट्रांजिशन मेटल एटम या आयन को। लिहाजा कोऑर्डिनेशन नंबर इसका 6 है, ये स्टार से जार किया गया है। लिहाजा इन तमाम टर्मिनोलॉजी के हमने साथ साथ उसके साथ कोऑर्डिनेशन स्फीयर। अब अगर आप देखिए नेक्स्ट, ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या है, ये जो स्केयर ब्रैकेट के इसके अंदर ट्रांजिशन मेटल एटम या कैटाइन हो या और उसके साथ लिगंड हो, इन दोनों को एज ए होल कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहा जाता है। तो लिहाजा इसमें ट्रांजिशन मेटल एटम या कैटाइन या और उसके साथ साथ इसके साथ जो लिगंड है ये दोनों होते हैं। और इसकी क्या पहचान है कि जो स्केयर ब्रैकेट में जो चीज शो की जाती है वो असल में कोऑर्डिनेशन स्फीयर है। हमने इसको इन तमाम चीजों को आगे डायग्रामेटिकली शो कर दिया गया है जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है इसको समझने के लिए। देखिये दिस इज रियली वेरी गुड एक्सप्लेनेशन कि ये जो ट्रांजिशन मेटल ये कैटाइन है और इसको जो लिगंड जो है वो सराउंड कर रहे हैं, तो ये लिगंड है और ये जो ट्रांजिशन मेटल कैटाइन और साइनाइड आयन है सियानो जिसको बोला जाता है, तो ये जो है ना ये दोनों मिलके स्केयर ब्रैकेट के अंदर चूंकि मौजूद हैं तो इसको हम एज ए होल कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहते हैं। और ये जो नंबर ऑफ लोन पेयर ये दे रहे हैं ये 6 लोन पेयर दे रहा है साइनाइड, यानी साइनाइड 6 है। और इसमें आप देखिए चार्ज इसमें प्लस 2 है, इसमें माइनस 6 है, रिजल्टिंग चार्ज माइनस 4 है, ये कम्प्लेक्स एनाइन है और देखिए ये प्लस 1 है, ये चार्ज इधर शिफ्ट हुआ। तो आप देख रहे हैं कि जो बेसिक टर्मिनोलॉजी में बुनियादी तौर पर ये चार चीज़ें आती हैं, ट्रांजिशन मेटल कैटाइन, दूसरे नंबर पे लिगंड, तीसरे नंबर पे कोऑर्डिनेशन नंबर और फिर कोऑर्डिनेशन स्फीयर, जिसको बड़ी तफसील के साथ डायग्रामेटिकली शो कर दिया गया है और ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए ये टर्मिनोलॉजी ज़रूरी है। इसके बाद द सेंट्रल एटम और आयन अलॉन्ग विद लिगंड इज कॉल्ड। देखिए अभी जो हमने जो चीज़ लास्ट में पढ़ी है ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, क्या कि जो सेंट्रल एटम भी उसमें शामिल हो और उसके साथ वो लिगंड भी अटैच हो। तो देखिए ये इसका आंसर है और ये आपने देखा ये इसको कोऑर्डिनेशन स्फीयर कहते हैं। इसको स्केयर ब्रैकेट के अंदर जो चीज जाहिर की जाती है ये इसमें देखिए, अब ये इतना हिस्सा जो है ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, ये है कोऑर्डिनेशन स्फीयर एज ए होल, ये सारा मिल के ना दोनों ये शामिल है इसमें। नेम ऑफ सम मोनोडेंटेड लिगंड जो एक एक लोन पेयर डोनेट करते हैं, इसमें दो तरह के लिगंड, एक न्यूट्रल हैं, न्यूट्रल के नाम ये दिए गए हैं और साथ वो जो उसमें सेंट्रल एटम है जो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है, एक्वा है, अमोनिया है उसको अमाइन बोलते हैं, कार्बन आयल है, इसमें नाइट्रोसाइल है, इसमें ये पिरिडीन है और इसके साथ साथ ये जो फ्लोरो जो चार्ज लिगंड उनके नाम के साथ ओ आता है, लिहाजा फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आइडो हाइड्रोइडो। अब देखिए ये इसके बाद बाइडेंटेड लिगंड ये दो लोन पेयर डोनेट करते हैं, तो ये दो लोन पेयर के एग्जांपल है, इसमें भी न्यूट्रल हैं और ये चार्ज हैं, लिहाजा ये दो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकते हैं, दो पॉइंट्स हैं अटैचमेंट के। और ये देखिए ये 6 लोन पेयर डोनेट कर रहा है, 6 लोन पेयर, देखिए एक यहाँ से, दूसरा यहाँ से, तीसरा यहाँ से और फोर्थ वन यहाँ से, फिफ्थ वन यहाँ से और 6 वन यहाँ से। इस तरह से इसमें 6 सेंटर हैं जो 6 लोन पेयर डोनेट करते हैं, 1 2 इसी तरह 3 4 और ये 1 2, इसको कहते हैं इथिलीन डाइमीन टेट्रा एसीटेट, क्योंकि ये चार्ज लिगंड है इसलिए इसके नाम के साथ ओ आता है, लिहाजा इसका नाम बना इथिलीन डाइमीन टेट्रा एसीटेटो। और देखिए इसमें 6 लोन पेयर जो है ना वो डोनेट हो रहे हैं, लिहाजा ये इसका हेक्सा डेंटेट लिगंड है। इसके बाद कलर है, इस कलर में अगर आप देखें तो इसमें 7 पॉइंट बनते हैं जो इसके अंदर शामिल है। मसलन पहली बात क्या है कि इसमें कौन सी रिस्पॉन्सिबल कौन सी चीज़ है कलर फॉर्मेशन में, वो डी ऑर्बिटल है
ये लिगेंड के अप्रोच करने से पहले ये डी ऑर्बिटल जो डी जनरेट होते हैं, यानी इनकी एनर्जी सेम होती है, और इसके आगे डिटेल से हम एक्सप्लेनेशन करेंगे। और इस तरह से जब लिगेंड अप्रोच करते हैं तो ये अपने आप को दो दो लेवल में डिवाइड करते हैं, लोअर एनर्जी लेवल में और हायर एनर्जी लेवल में। लिहाजा लिगेंड इसको स्प्लिट करते हैं ऑर्बिटल को, जो कि 5D ऑर्बिटल होते हैं, उनको स्प्लिट अप करते हैं लोअर एनर्जी लेवल और हायर एनर्जी लेवल में। और फिर जो लोअर एनर्जी लेवल में जो इलेक्ट्रॉन होता है डी ऑर्बिटल के अंदर, वो फिर एनर्जी अब्जॉर्ब करता है विजिबल लाइट से। लिहाजा वो एनर्जी अब्जॉर्ब जब करता है विजिबल लाइट से, तो फिर वो क्या होता है, एक्साइट होता है, और वो जो अब्जॉर्ब करना है, और फिर जब वो एक्साइट होता है तो वो वापस ट्रांसमिट करता है डिफरेंट कलर में एनर्जी। लिहाजा इसमें की पॉइंट क्या है कि इसमें डी ट्रांजिशन होती है। लिहाजा अगर आप गौर करें कि सबसे पहले 5D ऑर्बिटल है, जब उसके पास लिगेंड अप्रोच करते हैं तो उनकी डिजनरेसी खत्म हो जाती है, वो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाते हैं लोअर और हायर में, और लोअर में इलेक्ट्रॉन मौजूद होता है ग्राउंड स्टेट में, और फिर उसके बाद वो एनर्जी अब्जॉर्ब करने के बाद हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में जाता है। इस तमाम की तफसील आपको इस डायग्राम में नजर आएगी। देखिए ये 5D ऑर्बिटल हैं और ये डी जनरेट हैं, यानी एनर्जी के अतबार से इनकी एनर्जी सेम है, इनमें कोई फर्क नहीं है। लिहाजा लेकिन जब लिगेंड अप्रोच करते हैं, ये हेक्सा एक्वा जो है ना लिगेंड, जो अब इसके पास आएंगे तो ये अपने आप को दो में इसने डिवाइड कर लिया, एक लोअर एनर्जी स्टेट जो ऑक्सीडेशन स्टेट है ऑक्साहेड्रल ज्योमेट्री इसकी, और फिर दूसरा ये ऊपर है। फिर ये जो इलेक्ट्रॉन इसमें मौजूद है ये विजिबल लाइट से एनर्जी हासिल करता है, यानी ये येलो कलर अब्जॉर्ब कर लेता है। लिहाजा यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ चला गया, अब ये यहाँ जब जाएगा अब ये एक्साइटेड स्टेट आई है। लिहाजा इस एक्साइटेड स्टेट में अब देखिए ये इलेक्ट्रॉन है, इसने कौन सी एनर्जी अब्जॉर्ब की है, अगर आप देखें तो इसने येलो अब्जॉर्ब की और उसके बदले में ब्लू एंड रेड जो है ना वो ट्रांसमिट करता है, और ब्लू और रेड को अगर मिक्स किया जाए तो ये वायलेट कलर बनता है। लिहाजा एज ए होल जो कंपाउंड है ये हेक्सा एक्वा टाइटेनियम क्लोराइड है, जिसमें इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट +3 है। +3 में तो ये कलर्ड कंपाउंड बनाता है, लेकिन अगर टाइटेनियम +4 हो तो ये कलरलेस हो जाता है, क्योंकि इसमें कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं रहता। इस वक्त इसमें एक ही अनपेड इलेक्ट्रॉन मौजूद है और इसीलिए ये कलर्ड कंपाउंड शो कर रहा है ब्लू और रेड। ये एग्जाम में भी सवाल आया है, लिहाजा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। और इन दोनों को ये प्राइमरी कलर है मिक्स करें तो वायलेट कलर बनता है। अब देखिये ये येलो इसने ऑब्जर्व किया और उसके बदले में वायलेट कलर जो इसने वो ट्रांसमिट किया। लिहाजा जो कोई ट्रांजिशन मेटल आयन में जो इलेक्ट्रॉन है जो कलर ऑब्जर्व करेगा, लेट अस से वो ग्रीन करता है तो वो रेड मिट करेगा, तो ये कम्प्लीमेंट्री कलर शो करते हैं। इसलिए आपने देखा कि कम्प्लीमेंट्री कलर इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एक करेक्टरिस्टिक वेवलेंथ की रेडिएशन को जज्ब करते हैं और उसके बदले में एक्साइटेड स्टेट में डिफरेंट करेक्टरिस्टिक वेवलेंथ की लाइट जो है ना वो मिट करते हैं, और इस तरह से ये कम्प्लीमेंट्री कलर शो करते हैं। इसका सबूत आपको यहाँ भी क्वेश्चन में ही मिलेगा, येलो ऑब्जर्व किया वायलेट ट्रांसमिट किया, ऑरेंज ऑब्जर्व किया ब्लू इसमें ट्रांसमिट किया, और आगे सवालों में भी ये बात आपके सामने नजर आएगी। अब आप देखिए इसमें क्या कहा गया, विच वन ऑफ द फॉलोइंग पेयर ऑफ आयन इज कलरलेस। कलरलेस का मतलब ये होता है कि जिसमें कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन डी में ना होगा, वो आयन की शक्ल में और उसमें कोई इलेक्ट्रॉन ना हो, या वो कम्प्लीटली फिल्ड हो, तो ऐसी सूरत में वो आयन जो है ना वो कलरलेस कंपाउंड शो करता है। मसल स्कैंडियम है ये +3। अब देखिए इसमें आर्गन कोर है और 3D0 है, इसमें डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, लिहाजा स्कैंडियम जो है +3 ऑक्सीडेशन स्टेट में ये आयन कलरलेस है, यानी क्या मतलब कि ये कोई कलर कंपाउंड नहीं बनाएगा। इस तरह जिंक जो है Zn+2, इस केस में ये आर्गन कोर है और इसमें 3D10 है और 4S0 है। अब देखिए या तो दो सूरतों में कलरलेस आयन होते हैं, एक सूरत के डी जो है वो वेकेंट हो, इसमें डी वेकेंट है, तो या फिर डी कम्प्लीटली फिल्ड हो, तो ये कम्प्लीटली फिल्ड है, लिहाजा वो तमाम आयन जिसमें डी कम्प्लीटली फिल्ड हो या वो वेकेंट हो वो हमेशा कलरलेस आयन होते हैं, यानी कलरलेस कंपाउंड बनाते हैं। इसलिए जिंक सल्फेट जो है ये कलर्ड कंपाउंड नहीं है, इसको वाइट विट्रियोल कहते हैं, वाइट विट्रियोल। और आगे इसकी तफसील भी आपके सामने मैंने बता दी है। देखिए अभी जो सवाल हमने पीछे डिटेल दी थी उसका आंसर पूछा गया, और ये सवाल एग्जाम में आ चुका है 2015 में। आप नोट करें कि टाइटेनियम जो है ना ये कॉम्प्लेक्स आयन है, पॉजिटिवली चार्ज है, क्योंकि न्यूट्रल लिगेंड है, इस पे +3 चार्ज है, तो जो चार्ज इस पे वही कॉम्प्लेक्स आयन पे चार्ज है,
वो क्या ट्रांसमिट करता है, क्योंकि ये येलो ऑब्जॉर्ब करता है और उसके बदले में रेड और ब्लू कलर जो है ना ये एमिट होते हैं और ये मिक्स होकर वायलेट कलर शो होता है। लिहाजा इसका आंसर है रेड एंड ब्लू। आपके सामने इसके नीचे भी इसकी मिसाल से ये बात वाजिया है, एग्जाम एक्सप्लेनेशन में भी आप देख रहे हैं कि इस शक्ल में ये बुनियादी तौर पर जो है रेड एंड ब्लू प्राइमरी कलर मिक्स होकर वायलेट कलर शो करते हैं और ये इसमें इसका आंसर है डी। विच ऑफ द फॉलोइंग आयन इज कलरलेस, इसमें पूछा गया कि कौन सा आयन कलरलेस है। लिहाजा अगर आप वनेडियम की बात करें तो आपको मालूम है कि वनेडियम 23 है, इसमें आर्गन कोर है, इसमें 3D जो है और 4S है, 2 इलेक्ट्रॉन इसमें और 3 में ये। अगर वनेडियम प्लस 5 होगा तो फिर क्या होगा? अब इस सूरत में डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं और 4s में भी कोई इलेक्ट्रॉन नहीं। जब ये दोनों में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होगा यानी पांचों इलेक्ट्रॉन जो उनका लॉस हो गया, तो ऐसे में अब ये कोई D3D के अंदर कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन या मौजूद ही नहीं है, खाली है, लिहाजा ये कलरलेस आयन होगा। तो इसमें जो आंसर है वो ये है और बाकी में आपने देखा कि इसमें इलेक्ट्रॉन मौजूद है अनपेड। ये आपके सामने ये तफसील दी है कि इस ऑक्सीडेशन स्टेट में वनेडियम कलर्ड कंपाउंड नहीं बनाता, उसकी वजह यह है कि उसके पास डी में कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है। और आपको ये भी देखा कि जब अगर इलेक्ट्रॉन मौजूद ना हो तो डी ट्रांजिशन नहीं होती और जब तक डी ट्रांजिशन ना हो कलर शो नहीं होता। कलर ऑफ ट्रांजिशन मेटल आयन इज ड्यू टू, अभी हमने पीछे बड़ी तफसील से यह बात पढ़ी है कि कलर किसकी वजह से होता है। इसमें कोई ऑप्शन भी सही नहीं सिवाय ऑप्शन डी के। डी ऑप्शन सही है कि डी ट्रांजिशन होती है यानी एक डी ऑर्बिट से इलेक्ट्रॉन एक्साइट करता है और वो अब्सॉर्ब करता है रेडिएशन और उसके बदले में वो रेडिएशन जो है ना विजिबल लाइट की शक्ल में वो ट्रांसमिट करता है और इस तरह इसको कहते हैं डी ट्रांजिशन। लिहाजा ट्रांजिशन एलिमेंट जो हैं वो कलर शो करते हैं डी ट्रांजिशन की वजह से। इसमें फर्दर अगर आप डिटेल और भी चाहिए तो हमारे यहाँ जो प्रैक्टिस बुक है उसमें मजीद MCQs की प्रैक्टिस के लिए भी दिया गया है। डियर स्टूडेंट, ये काफ़ी डिटेल से आपके सामने ये लेक्चर डिलीवर किया गया है और इसमें तमाम जो टॉपिक हैं, सब हेडिंग टॉपिक हैं, जो कंटेंट्स हैं उनको तफसील के साथ थोरेटिकली और उसके साथ जो जो इम्पॉर्टेंट MCQs क्वेश्चन हैं वो भी इसमें शेयर किए गए हैं। तो थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह यू विल सी कि विद द पैसेज ऑफ टाइम यू विल लर्न मोर एंड मोर थिंग्स फ्रॉम दिस वीडियो लेक्चर। Thank you.